सोचो एक ट्रेन स्टेशन से निकले और हमेशा के लिए गायब हो जाए। 1915 में इंग्लैंड से 100 से ज्यादा यात्रियों को लेकर एक ट्रेन चली, लेकिन वो कभी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंची। रेलवे वालों ने हर जगह खोजबीन की, मगर ट्रेन का कोई अता पता नहीं मिला। 3 दिन बाद वही ट्रेन इटली की एक सुनसान सुरंग से बाहर आई, लेकिन उसमें सिर्फ 3 लोग थे, बुरी तरह डरे हुए। उन्होंने बताया कि ट्रेन एक अजीब सी धुंध में घुसी और फिर जैसे हवा में गायब हो गई। आज तक कोई नहीं जान पाया कि उस दिन ट्रेन के साथ क्या हुआ। क्या वो किसी और दुनिया में चली गई थी? ऐसी ही और रोमांचक कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें।